बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करदा वां अल्लाह सोहणे दे पाक नाम तो जिहड़ा बहुत मेहरबान ते बहुत वड्डा रहम करने वाला वा। अस्सलाम वालेकुम। सब तो पहले तो जी मैं खुशामदीद कहना वेलकम करदा जी आयां नूं सत बिस्मिल्ला पंजाब खेतीबाड़ी चैनल कि तुसीं पंजाब खेतीबाड़ी चैनल देख रहे हो। सज्जनों बेलियो मित्रों भराओ की हाल चाल है तुहाडा। उम्मीद करदा वां कि ठीक होवोगे ते यार अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हाँ। तो यार अज मैं अपने भैणा भरावां लई लैके आ गया फिर एक दफ़ा ट्रैक्टर नाल जमीन की वहाई गोभी की तैयारी वास्ते। इस जमीन दे विच भी गोभी लगाई जानी है, हाईब्रिड गोभी जिन्हों कहा जाता वा। हाईब्रिड गोभी जी 90 दिन दे विच तैयार हो जाती है। मैं तुहानूं अगे भी एक वीडियो च दस चुकिया वा, हाईब्रिड गोभी 90 दिन दे विच तैयार हो जाती। ते ट्रैक्टर है जी मैसी कंपनी का 555 जिहदे नाल वहाई हो रही है। इनू कहते जी फाले, फाले फेरे जा रहे हैं ताकि जमीन नरम हो जाए। जो जमीन नरम हो गई उस तो बाद सुहागा मारिया जाएगा इनू, ते सुहागा मारन तो बाद फिर जी खाद वगैरह पा के इनू खेड़ा मारिया जाणगियां ताकि असीं गोभी लगा सकीए इहदे विच। ते तुसीं देख सकते हैं जी कटाइयां शटाइयां ते आके ते ट्रैक्टर का अच्छा खासा जोर लगता और उहदे नाल ड्राइवर का भी जोर लग रहा। यह हुण ड्राइवर मैनू पुछ रहा वा कि काहदे वास्ते बना रहे हैं फिल्म तुसीं। ते हुण ड्राइवर हज़रात नूं की दसीए काहदे वास्ते फिल्म बना रहे हैं। ते फिल्म तो बन रही है जी अपने भैणां भरावां लई, दूसरे मुल्कां लई कि साडे पाकिस्तान दे विच इस तरीके नाल खेतीबाड़ी हुंदी आ ते लिहाजा तुहाडे मुल्कां दे विच किस तरीके नाल खेतीबाड़ी हुंदी है। ते ए जी वो जमीन जिन्हों फाले फिरे हुए आ, ए जमीन तुहानूं मैं वो दिखा रहा जिन्हों हल फेरिया वा। इस तो बाद फिर इनू सुहागा मारिया जाएगा। बाकी काम का सैटअप जिहड़ा फिर होएगा। तुसीं देख सकते हैं कि कितने गहरे तरीके नाल फले लगा के आ रहा वा ड्राइवर। ते ट्रैक्टर का भी अच्छा खासा जोर लग रहा वा। खाली ट्रैक्टर का ही नहीं, नाल जिहड़ा ड्राइवर बैठा उत्ते चला रहा वा उहदा भी अच्छा खासा जोर लग रहा वा। ते खास तौर पर जो कटाई वगैरह होंदी है जिथे मोड़ आता वा तो उत्थे तो फिर ट्रैक्टर का ज़्यादा जोर लगता वा, क्योंकि व्हील की कटाई भी होनी होंदी आ ते उन्हें अगे भी तुरना होंदा वा। यह देख सकते हैं। लो जी भैणों भराओ, इन्नी वीडियो के नाल अपने वीर मुजाहिद गट वालियां नूं दिओ इजाजत ते चैनल नूं सबसक्राइब लाइक शेयर करना नहीं भुलना ते दुआवां च अपने वीर मुजाहिद गट वालियां भी याद रखना ते यार अपना बहुत सारा ख्याल रखना ते इन्नी वीडियो नाल जी रब रखा।